الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبينة تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانيا تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يذلل الله فما له من هاد أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون كذب الذين من قبلهم فأطاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون صدق الله العلي العظيم سورة الزمر کی 10 نمبر کی آیتوں تک دعوت اس سے پہلے درس میں ہوئی تھی اور 11 نمبر کی آیت سے آج ترجمہ اور تفسیر آپ کی خدمت میں پیش کرنا ہے لیکن آج کے اس بیان کو پہلے بیان سے ربط دیتے ہوئے 10ویں آیت سے شروع کرتے ہیں کہہ دیجیے
اے میرے ایماندار بندو، اپنے پروردگار سے ڈرو، جو لوگ اس دار دنیا میں نیکی کرتے ہیں ان کے لیے نیکی ہے، اور اللہ کی زمین بہت وسیع ہے، بس صبر کرنے والے ہی وہ ہیں جن کو بے حساب اجر دیا جاتا ہے۔ کئی مقام پر اللہ نے یہ دہرایا ہے کہ اللہ کی زمین بڑی ہے، بار بار یہ کیوں اللہ کہتا ہے کہ اللہ کی زمین؟ ہوتا یہ ہے کہ اکثر ہماری لائف میں کچھ ایسی بات آتی ہیں جہاں کے اوپر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یا ہمارا رزق، یا ہماری جان، یا ہمارا مال، یا ہماری اولاد، یا ہمارا گھر بار، یا ان تمام چیزوں سے ہٹ کے ہمارا دین ایمان خطرے میں پڑ جاتا ہے، اور انسان کہتا کیا کرے، یہ تو مسئلہ آ گیا، کیا کر، نہ کرتے تو کرتے کیا، اور پھر وہ گناہ کرنے کو یا حرام کرنے کو یا شرک اور کفر کرنے کو مجبوری کہتا ہے، اگر کیا کرے، مجبوری میں کر دیا وہ تو۔ اللہ کہتا ہے مجبوری کہے گی تھی، اللہ کی زمین بہت بڑی ہے، زیادہ سے زیادہ کیا کرتے، یہاں نہ رہنے دیتے، یہاں نہ رہنے دیتے، اللہ کی زمین بہت بڑی ہے۔ تو یہ کئی جگہ کے اوپر اللہ نے یہ چیز قرآن مجید میں یاد دلائی کہ دیکھو اللہ کی زمین بہت بڑی ہے، اور اچھا حکم بھی یہی ہے کہ اگر کوئی انسان کسی جگہ کے اوپر رہ رہا ہے، ایسی جگہ کہ جہاں کے اوپر کوئی مثلا صاحب ایمان نہیں ہے، کوئی مسلمان نہیں ہے، دین ایمان سب خطرے میں پڑ جائے، اس کے بچوں کی تربیت کا یا ہدایت کا کوئی سامان نہ ہو، گھر میں والدین بچوں کی طرف توجہ دے نہیں پاتے ہیں، یہ اپنی مصروفیات ہیں، اگر تربیت ان کی طرف توجہ نہیں دے پا رہے ہیں تو اس کی وجہ سے بچوں کو 100% بگڑنے کے اور دوسرے راستے پر یا دوسرے مذاہب کی طرف جانے کے چانسز ہیں، ایسی صورت میں واجب ہے ہجرت کر جاؤ، ترک کر دو اس جگہ جہاں کے اوپر تمہارا دین خطرے میں ہو، تمہارا ایمان خطرے میں ہو، پھر وہاں کے اوپر واجب ہو جاتا ہے اس جگہ کو چھوڑنا، تم ایسی جگہ جاؤ کہ جہاں کے اوپر تمہارا دین محفوظ رہے، تمہارا ایمان محفوظ رہے، تمہاری جان، مال، عزت، آبرو محفوظ رہے۔ کہہ دیجئے کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں اخلاص عبادت کے ساتھ اللہ کی عبادت کروں۔ عبادت بہت اچھی چیز ہے، لیکن اس میں حسن جو پیدا ہوتا ہے، جو خوبصورتی پیدا ہوتی ہے عبادت میں، وہ پیدا ہوتی ہے اخلاص سے۔ جتنا انسان کے اندر اخلاص ہوگا، اخلاص کا مطلب خالصتہ، خلوص، بغیر ریاکاری کے، بغیر دکھاوے کے، بغیر نام نمود کے، بغیر کسی تعریف کے، کوئی کچھ بھی کہے کہ ہمارا فرض ہے، ہمارے اوپر واجب ہے، وہ ہمارا پروردگار ہے، ہم اس کے بندے ہیں، لہذا ہم یہ انجام دیں گے، کسی کو اچھا لگے نہ اچھا لگے، کوئی کچھ کہے کوئی کچھ کہے، لہذا کہہ دیجئے کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں اخلاص سے عبادت کے ساتھ اللہ کی عبادت کروں، اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں سب سے پہلا اطاعت گزار بن جاؤں۔ کہہ دیجئے کہ میں گناہ کروں تو مجھے بڑے سخت سخت دن کے عذاب کا خوف ہے۔ کہہ دیجئے کہ میں صرف اللہ کی عبادت کرتا ہوں اور اپنی عبادت میں میں مخلص ہوں، یعنی اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک قرار نہیں دیتا ہوں۔ عام طور سے اگر آپ ہمارے ملک میں جو دوسرے مذاہب کے، دوسرے دھرموں کے لوگ رہتے ہیں، ان سے بھی اگر آپ پوچھیں گے کس کی عبادت کرتے ہو، وہ بھی کہیں گے ایشور کی عبادت کرتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہوتا ہے کہیں نہ کہیں سے کوئی روپ بنا لیتے ہیں مثلا، یا اس کی کوئی ایسی، اس کو ایسا تصور کر لیتے ہیں، یا اس کا کوئی شریک یا ہم پلہ یا برابر، جس کی وجہ سے وہ خالص نہیں رہ جاتا ہے۔ کہ جس خالص عبادت کا حکم اسلام نے ہم کو دیا ہے،
और जिसके लिए बार बार कुरान ने कहा है, वो खालिस इबादत नहीं रह जाती है और कहीं ना कहीं से उसमें शिर्क का कोई ना कोई पहलू आ जाता है। कह दीजिए कि मैं सिर्फ अल्लाह की इबादत करता हूं और अपनी इबादत में मुखलिस हूं। अब तुम जिसकी चाहो इबादत करो। कह दीजिए कि हकीकी घाटा उठाने वाले वही हैं जिन्होंने अपने नफ्स और अपने अहल को कयामत के दिन के घाटे में रखा। समझे नहीं समझे? नहीं समझे। असली घाटा उठाने वाले, घाटा किसको कहते हैं? नुकसान को। दुनिया में कुछ हमारा चला जाता है, घाटा होता है कि नहीं होता, नुकसान होता है कि नहीं होता। हम अगर माल चला जाता है उसको घाटा समझते हैं, औलाद चली जाती है उसको घाटा समझते हैं, जान चली जाती घाटा समझते हैं। लेकिन ये जो गुनाह करते हैं और गुनाह करने के बाद हमारा कितना बड़ा घाटा हुआ, इसको हम नहीं समझते। हमने झूठ बोला लेकिन हमारा कितना बड़ा घाटा हुआ, हमने गीबत की लेकिन हमारा कितना बड़ा घाटा हुआ, हमने किसी पर इल्जाम लगाया लेकिन हमारा कितना बड़ा घाटा हुआ, किसी ने चोरी की उसका क्या, उसका थोड़ा सा माल ले गया लेकिन हमने खुद अपना कितना बड़ा नुकसान किया, कितना बड़ा घाटा किया। हम सोच रहे कि शायद माल ले फायदा हो गया, हमको फायदा वायदा नहीं हुआ, कितना बड़ा हमने नुकसान हुआ। हमने धोखाधड़ी की, मिलावट की, मिलावट करके हमने बेच दिया, पैसा आ गया, हम समझे बहुत फायदा हो गया, फायदा तो हो गया, हमने कितना अपना कितना बड़ा घाटा किया। अल्लाह कह रहा है यहां के ऊपर कि अब तुम जिसकी चाहो इबादत करो। कह दीजिए कि हकीकी यानी ये जो दुनियावी घाटे हैं ये उस घाटे के मुकाबले में कुछ नहीं है। कि अगर तुम्हारा थोड़ा माल चला गया और जान चली गई और कहीं पैर टूट गया और हाथ टूट गया और कहीं थोड़ा नौकरी चली गई, ये घाटा वाटा नहीं है। हकीकी घाटा तो वो है जिन्होंने अपने नफ्स को, अपनी जान को, खुद अपने को उन्होंने नुकसान में रखा या घाटे के हवाले कर दिया और अपने अहल को कयामत के दिन के घाटे से नहीं बचाया। ये है घाटा। ना तो अपने को बचाया ना अपने अहल को। अहल से मुराद बाल बच्चे। तो खाली जिम्मेदारी हमारी ही नहीं है, हमारे साथ साथ हमारे अहलो अयाल की जिम्मेदारी, जवाबदारी भी हमारे कंधों के ऊपर है। और कुरान कह रहा है कि वाकई और हकीकी घाटा उठाने वाले वही हैं कि जो कयामत के दिन के घाटे से अपने को और अपने घर वालों को नहीं बचाते हैं और उस घाटे में उनको डाल देते हैं। आगाह हो जाओ कि यही खुला हुआ खसारा है, यही खुला हुआ घाटा है इनके लिए। अब जो घाटा होगा कैसा घाटा होगा इनके लिए? ऊपर से जहन्नम की आग ओढ़ने, ऊपर से जहन्नम की आग ओढ़े होंगे, नीचे से बिछौने के तौर पे होगी। ऊपर से ओढ़ने के तौर पे जहन्नम की आग होगी, नीचे से बिछौने के तौर पे। सर्दी में लिहाफ ओढ़ते हैं ना, वो क्या बोलते हैं यहां गुजराती में? गोदड़ा। हाँ, वो जो ओढ़ते हैं, नीचे भी गद्दा रहता है। सर्दी ज्यादा देहातों में, अब यहाँ तो शहरों में तो सब रवाजी सब खत्म बंद हो गए, सब बदल गए। देहातों में क्या होता था? नीचे गद्दा, इतना मोटा गद्दा बिछाते हैं सर्दी में, उसके ऊपर इतना मोटा वो ओढ़ते हैं, तब कहीं जाके सर्दी कम होती। अल्लाह कह रहा है कि कयामत के दिन ये जो है अपने को और अपने अहलो याल को घाटे में डालने वाले, अपने नफ्स से खेल करने वाले, गुनाह करने वाले, इनका ओढ़ना बिछौना दोनों आग होगी। जहन्नम की आग ओढ़ेंगे और जहन्नम ही की आग से इनका बिछौना होगा। यही वो बात है जिससे खुदा अपने बंदों को डराता है। अल्लाह को क्या पड़ी है डराने की? लेकिन अल्लाह इसी वजह से ये जो कहता है कि डरो, किस चीज से डरो? अल्लाह से डरने की क्या जरूरत? वो तो रहीम और करीम है, उसकी बारगाह में तो जरा सा आंसू बहा दोगे तो माफ कर देगा। डरो उस आग से, डरो उस जहन्नम से, डरो उस आखिरत के अजाब से। अल्लाह माफ कर देगा, लेकिन माफ तो करवा पाए हम तब, और हम माफी नहीं करवा पाए
उसके फरिश्ते माफ करने वाले नहीं है, वो तो वैसे ही आएंगे जो उनको हुक्म मिला है, वो तो वैसे ही आएंगे जो उनको ऑर्डर मिला है। वो उनके अंदर जरा भी रहम करम नहीं होगा, उनको जैसे ऑर्डर मिला है वैसे ही वही वो काम करेंगे। तरीके से आप दुनिया में देखते हैं, हुकूमत किसी की हो, पुलिस पुलिस है, उसको तो ऑर्डर है ऊपर से साहब का कि आज तुमको इसका घर गिराना है, हमको घर गिराना है, चाहे जिसका, आज इसको डंडे लगाना है, हमको डंडे लगाना है, चाहे जो। इनके लिए ऊपर से जहन्नम की आग ओढ़ने के तौर पर, नीचे से बिछोने के तौर पर, यही वो बात है जिससे खुदा अपने बंदों को डराता है। तो ए मेरे बंदो, मुझसे डरो। ये डर वो वाला डर नहीं है जो शेर और चीते वाला और खूंखार जानवर वाला डर होता है। डर दो तरीके का होता है, डर दो तरीके का होता है। एक तो इंसान हाड़ खाने वाले डरिंदे से डरता है, और एक अपने माँ बाप से डरता है। दोनों एक जैसे हैं। हाड़ खाने वाला जो जानवर होता है उससे जो डर होता है वो अलग तरीके का होता है, ये जो माँ बाप से डर होता है ये अलग तरीके का होता है। ये जो हाड़ खाने वाला जानवर होता है इससे डर के साथ उम्मीद नहीं होती है, लेकिन ये जो माँ बाप से डर होता है इसके डर के साथ साथ क्या होता है, उम्मीद होती है। ये जो हमसे कह रहा है कि ये ना करो ना, तो ये हमारे नुकसान के लिए नहीं कह रहा है, बल्कि ये हमसे मोहब्बत करता है, हमसे प्यार करता है, हमको चाहता है, हम उसकी औलाद हैं, इस वजह से हमको मना कर रहा है कि तुम ये देखो ये काम ना करना, क्योंकि इसमें हमारा नुकसान है। लिहाजा हमको माँ बाप हमको चाहते हैं, लिहाजा उस वजह से कहते हैं। और वो कभी गुस्सा हो जाते हैं, कभी हाथ उठा लेते हैं, क्योंकि हमको चाहते हैं और नहीं चाहते हैं कि वो तो हम गलत हो, हम गलत रास्ते पे जाएं और कल हम घर और माँ बाप की बदनामी का सबब बने, या खुद अपने लिए हम नुकसान का सबब बने। इस वजह से तो क्या करता है बच्चा, माँ बाप से डरता है, लेकिन डर के साथ क्या होता है कि नहीं कुछ भी हो लेकिन माँ बाप तो हमारे हैं, और जरा सा थोड़ी देर के लिए नाराज होंगे तो फिर खुश भी हो जाएंगे, जरा सा हमें प्यार से मोहब्बत से उनको बुला लेंगे तो खुश हो जाएंगे, जरा सा हाथ पकड़ लेंगे खुश हो जाएंगे, जरा सा जाके सर पे उनको हम गले लगा लेंगे खुश हो जाएंगे। अजीजाने मोहतरम, परवरदिगार आलम कि जिसने माँ बाप हमारे खालिक नहीं है, माँ बाप दुनिया में आने का खाली जरिया है, तो अगर माँ बाप के अंदर अल्लाह ने यह सिफत रखी है तो वो तो खालिक है। अगर उसको कोई मोहब्बत से पुकारे, अगर उसको कोई दिल से पुकारे और उसका कोई हो जाए तो कैसे मुमकिन है कि वो अपने से अलग कर देगा कि नहीं तुम हमारे हो ना चाहते हो, हम तुमको अपना नहीं बनाएंगे। लेकिन हो के तो देखे उसका। और जिन लोगों ने जालिमों से अलाहिदगी इख्तियार की कि उनकी इबादत करें और खुदा की तरफ मुतवज्जे हो गए, उनके लिए हमारी तरफ से बशारत है, खुशखबरी है। लिहाजा पैगंबर आप मेरे बंदों को बशारत दे दीजिए, खुशखबरी दे दीजिए, जो बातों को सुनते हैं और जो बात अच्छी होती है उसकी पैरवी करते हैं, हर बात लेके उड़ नहीं जाते, हर एक की नहीं सुनने लगते हैं, हर बात नहीं सुनने लगते हैं। कौन कह रहा है, क्या कह रहा है, उसमें से अच्छी बात क्या है, उस अच्छी बात को लेते हैं और उस अच्छी बात को लेने के बाद उसके ऊपर अमल करते हैं, उसकी पैरवी करते हैं। यहां के ऊपर एक फुट नोट भी है, उसको भी मैं पढ़ लेता हूं। इंसान का कमाल किरदार यह है कि बातों पर तवज्जो दे और फिर यह फैसला करे कि कौन सी बात अच्छी है और उसी बात की पैरवी करे, ना ऐसा अंधा हो जाए कि हर बात के पीछे चल पड़े और ना ऐसा बहरा बन जाए कि अपने ख्यालात के आगे किसी की बात ही ना सुने। और जब उसमें यह कमाल पैदा हो जाएगा कि बातों को सुनेगा और जो सबसे बेहतर बात होगी उसकी पैरवी करेगा,
तो खुद बखुद बंदा मुसलमान और मोमिन हो जाएगा। इसलिए कि खुदाए मुतआल से बेहतर किसी की बात और किसी का कलाम नहीं है, और इंसान का कुल कमाल यही है कि उसके अहकाम और इरशादात पर अमल करे और उससे सरे मुंह यानी जर्रा बराबर भी इन्हराफ ना करे, मुंह ना मोड़े। दुनिया में आपने देखा होगा कि बहुत से अहले सुन्नत होते हैं, उनकी जबान से भी कभी कभी अच्छी अच्छी बातें निकल जाती है। कभी कभी बहुत से हिंदू होते हैं, उनकी जबान से अच्छी अच्छी बातें निकल जाती है। अक्सर कोई गैर मुस्लिम के प्रोग्रामों में जाइए, वहां के ऊपर भी स्पीच देने के लिए आते हैं, कभी कभी बड़ी अच्छी बात कहते हैं। कुरान कह रहा है कि देखो सुनो, लेकिन हर बात को लेके ना उड़ो। देखो उसमें अच्छी बात क्या है, उस अच्छी बात को लेके उसकी पैरवी करो, और बिल्कुल खुद ये भी ना बन जाओ इतने बहरे कि हमको किसी की सुननी नहीं, हम तो खुद ही अक्ल कुल है, और जो अल्लाह ने हमको इल्म दिया और अक्ल दिया है वो किसी के पास नहीं है, ज्यादा हमको किसी की सुननी ही नहीं है। सुनो, लेकिन सुनने के बाद हर बात के ऊपर ना चल पड़ो, उसको अक्ल के ऊपर रखो, देखो, सोचो, समझो, उसके बारे में मालूमात करो, सही है अमल करो, उसकी पैरवी करो। जिन्हें खुदा ने हिदायत दी है, और यही वो लोग हैं जो साहिबान अक्ल हैं, यानी जो अच्छी बातों को लेते हैं और उसकी पैरवी करते हैं। क्या जिस शख्स पर कलमे अजाब साबित हो जाए, और क्या जो शख्स जहन्नम में चला ही जाए, आप उसे निकाल सकते? खुद रसूलुल्लाह से अल्लाह कह रहा है कि जो जाना ही चाहता है जहन्नम में, तो क्या आप उसे रोक पाएंगे? तो जाहिर सी बात है, जब रसूलुल्लाह नहीं रोक सकते तो ये छोटे मोटे मौलवियों की क्या हैसियत है कि जो जहन्नम में जाना ही चाहता है तो उसको रोक ले कि नहीं भैया तुमको हम जाने नहीं देंगे। जाना है तुमने, जो ठान ही लिया है कि जहन्नम में जाना है तो जा भाई। रसूलुल्लाह क्या करेंगे? रसूलुल्लाह का काम है बताना, समझाना, दिखाना। बता दिया, समझा दिया, दिखा दिया। अगर शरई इस्लामी कवानीन लागू हैं उसके लिहाज से सजा दे दी, फिर भी इंसान सुधरने के लिए तैयार नहीं होता। शरई सजा पाने के बाद भी इंसान नहीं सुधरता है। शरई कानून लागू है, सजा मिल रही, फिर भी इंसान नहीं सुधरता है। अब जाना ही चाहता है तो जा भाई। अल्लाह कह रहा है कि जो जाना ही चाहता हो ये मेरे पैगंबर, आप उसे रोक नहीं पाओगे। अलबत्ता जिन लोगों ने अपने परवरदिगार का खौफ पैदा किया, इंसान एक ही चीज से रुक सकता है जहन्नम से, और वो है अल्लाह का डर। यही चीज वो है कि जो इंसान को जहन्नम में जाने से रोक सकती है, बाकी कोई चीज इंसान को जहन्नम में जाने से रोक। अलबत्ता जिन लोगों ने अपने परवरदिगार का खौफ पैदा किया, उनके लिए जन्नत के हुरफे हैं। हुरफे कहते हैं हुजरों को, कमरों को, लेकिन ये कमरे नहीं जो हमारे छोटे छोटे से होते हैं। जन्नत के गुरफों का तसव्वुर यहाँ दुनिया में है ही नहीं है। अब वहां गुरफा हो सकता है वो बाग के मानिंद हो, उसमें बाग में कमरे हों, कमरों में कमरे हों, जैसे पहले महल होते थे, महल में बारादरी होती थी, शहनशी होती थी, शहनशीन होती थी, ये सब होता था पहले सब। अब जन्नत में भी शाही जिंदगी होगी तो वहां सब बारादरी भी होगी, शहनशियां भी होंगी, शहनशी भी होगी, मसनद भी होगी, गांव तकिया भी होगा, पूरे भी होंगी, गिलमान भी होंगे, नौकर चाकर के तरीके से वो सब खिदमत के लिए खड़े होंगे, बेहतरीन बाग होंगे, नहरें जारी होंगी, रोशनियां होंगी। जो तसव्वुर कर ले इंसान, जो सोच ले इंसान, वो हो जाएगा। उनके लिए जन्नत के गुरफे हैं। अलबत्ता जिन लोगों ने अपने परवरदिगार का खौफ पैदा किया, उनके लिए जन्नत के गुरफे हैं, और उनके गुरफों पर, देखो ये वही बात आ गई जो मैं कह रहा था कि हजरत कमरों के अंदर कमरे हों, वही आ गई बात, और उनके गुरफों पर मजीद गुरफे होंगे, कमरों में कमरे, उनके गुरफों के पर मजीद गुरफे हैं जिनके नीचे नहरें जारी होंगी,
یہ خدا کا وعدہ ہے اور خدا اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا. اب بہت سے لوگ ان قرآنی آیتوں کو یا سوروں کو ان کو بھی کہتے ہیں یہ تو خالی لوگوں کو خالی ایک وہ دینے کے لیے چاکلیٹ دینے کے لیے, جیسے بچے کو چاکلیٹ دی جاتی ہے بہلایا جاتا ہے کہ دیکھو بیٹا یہ چاکلیٹ لے لو تاکہ وہ غلط راستے پہ نہ جائے, چاکلیٹ کھاتا رہا اسی وجہ سے اللہ نے دکھایا ہے, ورنہ کون دیکھ کے آیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا ایمان اللہ کے اوپر نہیں ہے, اللہ کی قدرت کے اوپر نہیں ہے, اللہ کی طاقت کے اوپر نہیں ہے, اللہ کے اختیار کے اوپر نہیں ہے, اللہ کے وعدے کے اوپر نہیں ہے. یہ ہمارا وعدہ تھوڑے ہے, یہ اللہ کا وعدہ ہے. اللہ علی کل شیء قدیر ہے. تو جو پروردگار اتنی بڑی کائنات خلق کر سکتا ہے, جو چاند سورج زمین اور ستاروں کو بنا سکتا ہے, جو مرنے کے بعد پھر زندہ کر سکتا ہے, وہ کیوں نہیں یہ ساری چیزیں دے سکتا ہے؟ یہ قدرت میں ہے, اس کے اختیار میں ہے. کیا تم نے نہیں دیکھا؟ دیکھیے خود ہی یہ قدرت اللہ کہہ رہا, خود ہی اپنی قدرت دکھا رہا ہے. کیا تم نے نہیں دیکھا کہ خدا نے آسمان سے پانی نازل کیا, پھر اسے مختلف چشموں میں جاری کر دیا. پہلے تو آسمان سے برسایا اور برسانے کے بعد کیا ہوا, پھر اسی سے پانی سے چشمے پھوٹے, ان کو چشموں میں جاری کر دیا, پھر اس کے ذریعے مختلف رنگ کی کھیتی پیدا کر دی. آپ کھیتوں کی طرف جائیے تو جب کھیت تیار ہوتے ہیں تو کہیں سفید پھول ہیں, کہیں زرد پھول ہیں, کہیں گلابی پھول ہیں, کہیں لال, آپ کو طرح طرح کے آپ کو پھول, جو پھل ہوتے ہیں تو پھل سے پہلے پھول آتے ہیں, اور طرح طرح کے آپ کو کپاس ہوتی ہے نا, لیکن کھیت پورے سفید لگتا ہے بالکل. ایسے ہی جب سرسوں بوئی جاتی ہے تو پورا کھیت زرد ہوتا ہے بالکل, ایک دم زرد بالکل. تو یہ طرح طرح کے آپ کو رنگ نظر آئیں گے, پھر وہ کھیتی سوکھ جاتی ہے تو اسے زرد رنگ میں دیکھتے ہو کہ وہ سوکھ گئی, تو سوکھنے کے بعد زرد ہو گئی, پھر اسے بھوسا بنا دیتا ہے. اب جب اسے کھیتی تیار ہو, گیہوں ہے, گیہوں تیار ہوتا ہے, اب گیہوں تیار ہونے کے بعد جب سوکھ جاتا ہے تو زرد رنگ ہو جاتا ہے اس کا, پھر جب بالکل زرد ہو جاتا ہے, سوکھ جاتا ہے, بالکل ٹائٹ ہو جاتا ہے, اب اس کو تھریشر میں یا کریشر میں اس کو ڈالتے ہیں, اس میں گیہوں الگ ہو جاتا ہے, بھوسا الگ ہو جاتا ہے. یہ تو ابھی کی ایجاد ہے, تھریشر اور کریشر, پہلے تھریشر کریشر نہیں تھے, پہلے جانوروں کے ذریعے سے ہوتا تھا. کیا ہے کہ ایسی یہ بالیاں اور کھیت جمع کر کے کاٹ کے کھیتی جو ہوتی تھی اس کے اوپر رکھ دی جاتے, تو بعد میں جانوروں کو اس کے اوپر چلایا جاتا تھا, اتنا چلاتے تھے کہ وہ سب بھوسا ہو جاتا تھا اور دانے الگ ہو جاتے تھے, بھوسا الگ ہو جاتا تھا. بعد میں اس کو ہوا میں کپڑے سے اس کو ہوا دیتے تھے, کپڑے سے دو آدمی کھڑے ہو کے کپڑے سے ہوا دیتے تھے, اور ایک آدمی اس کو اوپر سے اس طریقے سے ڈالتا تھا تو اس میں دھول الگ ہو جاتی تھی, بھوسا الگ ہو جاتا تھا, اناج الگ ہو جاتا تھا. تو پھر وہ کھیتی سوکھ جاتی ہے تو اسے زرد رنگ میں دیکھتے ہو, پھر اسے بھوسا بنا دیتا ہے. ان تمام باتوں میں صاحبان عقل کے لیے یاد دہانی اور نصیحت کا سامان پایا جاتا ہے. جو پروردگار اتنی قدرت والا ہے کہ وہ سمندر سے پانی کو اٹھاتا ہے, بادلوں کی شکل میں اس کو کھیتوں کی طرف لاتا ہے, مختلف زمینوں کے اوپر اس کو برساتا ہے, پھر زمین سے چشموں کو پھوڑتا ہے, پھر یہ پانی زمین پہ بہتا ہے, پھر اسی پانی سے تم کھیتی کرتے ہو, پھر اسی سے رنگ برنگے پھول اور پھل نکلتے ہیں, پھر وہ زرد ہو جاتی کھیتی, سوکھ جاتی ہے تو تم اسے بھوسا ہو جاتی ہے. تم غور کرو, تم بھی اتنے ہی مرحلوں سے گزرو گے. ہم بھی کبھی کچھ تھے, آج کچھ ہیں, کل قبر میں کچھ ہو جائیں گے, قیامت کے دن پھر کھڑے ہو جائیں گے. تو جو پروردگار یہ دنیا میں یہ سب کر سکتا ہے تو آخرت میں کیوں نہیں ہو سکتا, کیوں نہیں اٹھا سکتا ہے, کیوں زندہ نہیں کر سکتا؟ کیا وہ شخص جس کے دل کو خدا نے اسلام کے لیے کشادہ کر دیا ہے تو وہ اپنے پروردگار کی طرف سے نورانیت کا حامل ہے, گمراہوں جیسا ہو سکتا ہے؟ اب یہاں کے اوپر تھوڑی سی وضاحت کر دوں, دل کا کشادہ ہونا یہ ایک بہت بڑی چیز ہے کہ جس کی بڑی تعریف کی گئی ہے.
यहां तक कि अंबिया ने दुआ की है कि माबूद हमारे दिल को कुशादा कर दे, रब्बिश राहली सदरी, जनाब मूसा जैसा नबी, और वो कह रहे हैं माबूद मेरे सीने को कुशादा कर दे। कुशादा का मतलब बड़ा कर दे। क्या मतलब? 36 इंची, खाली सीने से काम नहीं चलता है, सीना कितना ही बड़ा ले लो दिल बड़ा होना चाहिए। खाली सीने के बड़े होने से कुछ नहीं होता है, तुम 36 इंची सीना रखो या 46 इंची सीना रखो, हमारा दिल बड़ा होना चाहिए। तो यहां से मुराद वही दिल का बड़ा होना, कुशादा होना। दिल बड़ा होने का मतलब क्या है? दिल बड़ा होने का मतलब हमारा 36 इंची का सीना हम ये कर सकते हैं वो कर सकते हैं? नहीं, ये है ही नहीं इसमें, ये कर सकते वो कर सकते, 36 इंची वाला सीना है ही नहीं हमारा, दिल कुशादा है ही नहीं, ये दिल बड़ा है ही नहीं। जहां दिल बड़ा होता है वहां बर्दाश्त की कुव्वत ज्यादा होती है, सहन करने की। जहां दिल बड़ा होता है वहां सहन करने की कुव्वत ज्यादा होती है, और यही वो कुव्वत होती है कि जो हकीकत में इंसान का जो जौहर है इंसान को उसके घर में, उसके खानदान में, उसके समाज में उसको बड़ा करके पेश कर दे। यही बुर्दबारी, यही संजीदगी, यही सहनशीलता, यही हिल्म, यही उसको बड़ा करके पेश कर देती। बड़े दिल वाला आदमी इतना बड़ा ये सब कुछ हो गया, कहा कि नहीं कोई बात नहीं छोड़ो, उसने कुछ नहीं कहा, ये बड़े दिल की बात है, दिल बड़ा है उसका। और यहां के ऊपर क्या वो शख्स जिसके दिल को खुदा ने इस्लाम के लिए बड़ा किया हो, ये तो आम बात मैंने की, अब इस्लाम के लिए अगर अल्लाह ने किसी के दिल को बड़ा किया है और उसको अपनी नूरानियत से कामिल कर दिया हो, क्या वो गुमराहों जैसा हो सकता है? अब यहां के ऊपर हाफिज मोहम्मद बिन अहमद कलबी ने किताबु तस्हील में रवायत की है कि कुशादा सदर लोगों से मुराद जिनके दिल इस्लाम के लिए अल्लाह ने बड़ा किया है उससे मुराद हजरत अली इब्न अबी तालिब और जनाब हमजा है। और संग दिल से मुराद अबू लहब और उसकी औलाद है। संग दिल यानी सख्त दिल, छोटे दिल के, इससे मुराद अबू लहब और उसकी औलाद है। और जिनके दिल इस्लाम के लिए बड़े हुए थे इससे मुराद मौला अली और जनाबे हमजा हैं। इस्लाम के लिए खुद कुर्बान, औलाद कुर्बान, घर बार कुर्बान, माल कुर्बान, जान कुर्बान, सब कुछ कुर्बान, ये है दिल के बड़ा होने की। इस्लाम के लिए अल्लाह ने उनके दिल को बड़ा कर दिया था, नूरानियत से उनके दिल को भर दिया था। अल्लाह ने बेहतरीन कलाम इस किताब की शक्ल में नाजिल किया है जिसकी आयतें आपस में मिलती जुलती हैं। कभी कभी लोग एतराज करने लगते हैं कि कुरान में रिपीटेशन है और ये अल्लाह की किताब नहीं है, अगर अल्लाह की किताब होती तो रिपीटेशन ना होता, अल्लाह तो खुद ही कह रहा है कि हमने रिपीट किया है। और बहुत सी आयतें हैं कि जो मिलती जुलती हैं एक दूसरे से। अल्लाह ने बेहतरीन कलाम इस किताब की शक्ल में नाजिल किया है जिसकी आयतें आपस में मिलती जुलती हैं और बार बार दोहराई गई हैं, रिपीट किया गया है उनको। क्यों? कि इनसे खौफ खुदा रखने वालों के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, ये रिपीट इसीलिए किया गया है क्योंकि जो अल्लाह का डर रखने वाले लोग हैं वो जब इन आयतों को सुनते हैं वो उनके रोंगटे खड़े हो जाते हैं, वो कांपने लगते हैं, वो डरने लगते हैं। और इसके बाद उनके जिस्म और दिल याद खुदा के लिए नरम हो जाते हैं। इन आयतों को सुन के जो रिपीट की गई हैं, हमने इसीलिए रिपीट किया है ताकि इनको सुन के जो अल्लाह का खौफ रखने वाले उनके दिल नरम हो जाए, रोंगटे खड़े हो जाएं, इसके बाद उनके जिस्म और दिल याद खुदा के लिए नरम हो जाएं। हमको जो चीज याद खुदा से रोकती है वो क्या चीज है? दिल की सख्ती,
دل کا سخت ہو جانا اب نہ اس کے اوپر آخرت کا عذاب اثر کر رہا ہے نہ کوئی واقعہ اثر کر رہا ہے نہ کوئی مثال اثر کر رہی ہے ہم بت کے بت بنے بیٹھے ہوئے ہیں ایسے ہی کچھ پڑھے جاؤ کچھ بیان کیے جاؤ ہمارے اوپر کوئی اثر ہی نہیں ہوگا یہ ہے سخت دل ہونے کی دلیل اور ایسے دل کی بہت زیادہ مذمت کی گئی ہے ایسے انسان کی بہت زیادہ مذمت کی گئی ہے کہ جہاں ذرہ برابر آیتوں کے سننے کے بعد حدیثوں کے سننے کے بعد باتوں کو سننے کے بعد نصیحتوں کو سننے کے بعد ذرہ برابر اس کے اندر تھوڑا بھی احساس نہ ہونے پائے اس کا دل کہیں سے نرم نہ ہو جس کو عام زبان میں کہتے ہیں دل پگھلے نہ اس کا ورنہ ان آیتوں کو سن کے دل پگھل جاتے ہیں کیا وہ شخص جو روز قیامت بدترین عذاب کا بچاؤ اپنے چہرے سے کرنے والا ہے نجات پانے والے کے برابر ہو سکتا ہے اور ظالمین سے تو یہی کہا جائے گا کہ اپنے کرتوت کا مزہ چکھو جو کچھ تم نے دنیا میں کیا تھا آج تمہارے سامنے اور ان کفار سے پہلے والوں نے بھی رسولوں کو جھٹلایا پیغمبر ختمی مرتبت کو بار بار اللہ نے پچھلے رسولوں کی یاد دلائی ہے پچھلے رسولوں کی یاد کیوں دلائی ہے تھوڑا سکون مل جاتا تاکہ محبوب بھائی خالی آپ ہی کے ساتھ ایسا نہیں ہوا ہے ہم آپ کے پہلے بھی یہ ایسا ہوتا رہا آپ نے کہا چلو کوئی بات نہیں اس سے پہلے بھی ہوتا رہا آپ اکیلے نہیں ہو اللہ نے کہا کہ میرے پیغمبر یہ اکیلے آپ کے ساتھ ایسا نہیں ہو رہا اس سے پہلے بھی ہوتا رہا ایک طریقے سے کیا ہوتا ہے تھوڑا سا وہ ہو جاتا ہے کہ ہم اکیلے تو یہ جو کچھ ہو رہا ہے چلو ٹھیک ہے کوئی بات نہیں اللہ کے لیے اگر یہ چیز ہو رہی ہے چلو ٹھیک ہے کوئی بات نہیں ہم سے پہلے بھی موسیٰ آئے عیسیٰ آئے ابراہیم آئے نوح آئے سب کے ساتھ یہ ہوا ہے شاید اگر ہمارے رام پتھر کاٹے بچھائے جا رہے ہیں پتھر پھینکے جا رہے ہیں گالیاں دی جا رہی ہیں چلنے جانے دو اور ان کفار سے پہلے والوں نے بھی رسولوں کو چھٹلایا تو ان پر اس طرح سے عذاب وارد ہو گیا کہ انہیں اس کا شعور بھی نہیں تھا پتہ بھی نہیں چلا ان کو کیسے عذاب آ گیا آج بھی دنیا میں کہتے ہیں کہ عذاب نہیں آتا عذاب کون کہتا عذاب نہیں آتا عذاب ہر دور کے لیے عذاب اللہ کا قانون ہے اس دنیا میں اللہ کے قانون میں سے قانون عذاب ہے لیکن یہ ہے کہ محسوس نہیں ہم کر پاتے کہ ہاں یہ عذاب آیا یہ ہمارے اوپر عذاب ہو رہا ہے اس لیے کہ ہم دنیا میں اتنے مست اور مگن ہو گئے ہیں کہ اس کو ہم عذاب ہی نہیں تصور کرتے ہیں کہ ہاں ہم کم از کم اگر کسی تکلیف میں پڑے تو کم از کم یہ سوچ لیں کہ آخر ایسا ہوا کیا پھر خدا نے انہیں زندگی یہ دنیا میں ذلت کا مزہ چکھایا اور آخرت کا عذاب تو بہرحال بہت بڑا ہے اگر انہیں معلوم ہو سکے اور ہم نے لوگوں کے لیے اس قرآن میں ہر طرح کی مثال بیان کر دی ہے کہ شاید یہ عبرت اور نصیحت حاصل کر سکیں یہ عربی زبان کا قرآن ہے جس میں کسی طرح کی کجی ٹیڑھاپن انحراف نہیں ہے شاید یہ لوگ اسی طرح تقوی اختیار کر لیں کیونکہ عربوں کو بڑے عرب متعصب ہوتے تھے اور اپنے علاوہ کسی کو وہ سمجھتے سب کو عجم کہتے تھے گونگا اپنے کو خالی عرب کہتے زبان والا اللہ نے کہا کہ ٹھیک ہے تم بہت بڑے عرب بنتے ہو تمہاری ہی زبان میں اس کو نازل کیا جاتا سدھرو تو تمہاری زبان میں بھیجتا ہوں لیکن سدھرو دنیا کو عجم کہتے ہو اپنے کو عرب کہتے ہو تمہاری زبان میں بھیجوں گا لیکن سدھرو اس کے بعد بھی نہیں سدھرے عربی زبان میں قرآن آیا اس کے بعد بھی نہیں سدھرے اللہ نے اس شخص کی مثال بیان کی ہے جس میں بہت سے جھگڑا کرنے والے شرکا ہوں اور وہ شخص جو ایک ہی شخص کے سپرد ہو جائے یا دونوں حالات کے اعتبار سے ایک جیسے ہو سکتے ہیں ساری تعریف اللہ کے لیے ہے مگر ان کی اکثریت سمجھتی ہی نہیں ہے پیغمبر یہ بہت نصیحت والی آیت ہے پیغمبر آپ کو بھی موت آئے گی انکا میتن پیغمبر تم بھی مرو گے یہ قرآن کہہ رہا ہے
पैगंबर आपको भी मौत आने वाली है और ये सब मर जाने वाले हैं। इन्नका मय्यतुन, तुम भी मरोगे और सब मरेंगे। इसके बाद तुम सब रोज कयामत परवरदिगार की बारगाह में अपने झगड़े पेश करोगे। कौन क्या कह रहा था, कौन क्या कर रहा था, ये कयामत के दिन सब उसकी बारगाह में पेश करेंगे। इस तरीके से यहां तक 31 नंबर की आयत तक तर्जुमा और तफसीर आपकी खिदमत में पेश किया गया। 2-4 मिनट आपके पास हैं। अगर कोई शक शुभा रह गया हो, कोई सवाल हो, कोई बात हो तो बिस्मिल्लाह। कब्रिस्तान में या हाल में? हाल में कोई हर्ज नहीं है, हाल में कोई हर्ज नहीं है। कब्रों के दरमियान खाना या कब्र पर बैठकर खाना मकरूह है। इसमें अहर फर्क क्या मतलब? हाँ, अहल का मतलब यानी तुम्हारा बेटा है, तुम्हारी तुम्हारे ही जरिए पैदा हुआ है, लेकिन ना अहल है, ना खलफ है, ना सुनने वाला है, तुम्हारी तात ना करने वाला है, तुम्हारी मुखालिफत करने वाला है। ये है, कहते नहीं अपने भावी तो अहल और ना अहल हमारे बोलचाल में बोला जाता है। इसके अंदर अहलियत ही नहीं है, इसके अंदर लियाकत ही नहीं है, इसके अंदर सलाहियत ही नहीं है, तो ये इस चीज का अहल ही नहीं है। ये चीज इसको दी जाए उसको कहते अहल। मसलन कोई आ गया मेंबर पे बैठने के लिए, अरे हमने कहां बिठा लिया, ये तो मेंबर के अहल ही नहीं है। हाँ, एडवांस में एक ही सूरत है कर्ज की, कर्ज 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 के तौर पर आप दीजिए और फिर जब आपके ऊपर शरई रकम आ जाए तो आप उससे कहिए कि आप वापस न करना, हमने उसको अदा कर दिया है। उसके लिए यही है कि या तो लेने वाले के पास इजाजत हो या देने वाले के पास इजाजत हो। तो आप सदका दीजिए, खैरात दीजिए, ज़कात दीजिए, इमाम ज़ामिन दीजिए, बाकी अपने पास से दीजिए, लेकिन सहम इमाम नहीं दे सकते। आप बिल्कुल ले सकते, हर वक्त ले सकते, हर वक्त ले सकते इजाजत। सानी साहब से अब उनके कांटेक्ट उनके कांटेक्ट के लिए यही है कि काफिला जा रहा हो नजफ अशरफ, तो आप नजफ अशरफ आप काफिले वाले को बता दीजिए, अगर कोई ऑफिस में हो उनके बेटे या उनके वकील वहां अगर कोई हो तो वो आपको इजाजत दिला देंगे वहां, और पर्सनली इजाजत आगा देते हैं। अभी यहाँ लखनऊ में आए हैं आगा अशरफ करके, जो यहाँ 3-4 साल पहले आए थे, मैंने उनको दावत दी है क्या इंशाल्लाह रमजान मुबारक में एक दिन आएंगे वो, तो जी तो इंशाल्लाह रमजान मुबारक में उनको मैंने दावत दी है किसी एक दिन आएंगे। आगा अशरफ करके हैं, लखनऊ में भी वकील बन के आए हैं और उनसे मेरी बात भी हुई है, और यहाँ के आप लोगों के जो मसाइल इस किस्म के हैं शरई को मैंने बताए भी हैं। पर एक वो जरिया है, आसान जरिया, उनके जरिए से भी आप पर्सनली इजाजत दे सकते हैं। अगर उसकी समझिए
अगर जमाने के लिहाज से है और उसकी आमदनी के लिहाज से है तो कोई हर्ज नहीं है, वरना फजूल खर्ची। डेकोरेशन देखिए, घर को सजाना या बनाना वो कोई गुनाह या उसमें नहीं आता है, अगर जमाने के हालात के लिहाज से, मैं चीज जो बता रहा हूँ, मसलन हमारा हर जगह का एक मेयार होता है, एक रहन सहन का एक मेयार होता है। अब मसलन खुद यहाँ हिंदुस्तान में हमारे यहाँ जो रहने का मेयार है कुछ और है, ईरान में जो रहने का मेयार है कुछ और है, इराक में रहने का मेयार है कुछ और है। अब ईरान में जो घरों का रहन सहन और मेयार है, वहाँ का गरीब और यहाँ का सेठ बराबर है। अब यहाँ जो एक सेठ के यहाँ कालीन होता है और छतों के ऊपर गुल बूटे होते हैं और इस तरीके से जमीन और फर्श और बाग होता है, वो वहाँ गरीबों का होता है। अब वही ने कहा, तो यहाँ आप जो कमा रहे हो अगर आपके मेयार के मुताबिक है कोई हर्ज नहीं है, मेयार से हट के आपकी आमदनी है नहीं, आपके पास कोई जरिया है नहीं, और ये है कि हाँ ये भी सही नहीं है कि एक मकान बना हुआ अच्छा खासा, उसको तोड़वाया आपने, कहा इस साल दूसरा बनेगा, दूसरा नक्शा आपको अच्छा नहीं लगा बनेगा तीसरा बनेगा, ये भी इसराफ है, ये सही नहीं है, वरना अगर मेयार के मुताबिक है तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। जीनत करवा सकते हैं, जीनत पे कोई हर्ज नहीं है। कहाँ बाकी है? अगर पर्सनली मसला है तो आप बाद में पूछिएगा, अगर कोई अवामी मसला है तो आप यहां पर पूछिए ताकि दूसरों को भी कुछ फायदा मिले। वही हमने कहा, अगर पर्सनली मसला है तो आप बाद में पूछिएगा ताकि हम दूसरों को छुट्टी दे दें। उस परवरदिगार आलम की बारगाह में दुआ है माबूद इस मुख्तसर सी कोशिश को अपनी बारगाह में कबूल फरमा, हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमा, मौला इमाम ज़माना अलैहि सलाम के ज़हूर में ताजील फरमा। आप हज़रात से गुजारिश है कि एक सूरह हम तिलावत फरमा कर इस दर्स में जो हज़रात मौजूद हैं उनके मरहूमीन और वो सारे मोमिनीन के जो आज हमारे दरमियान में नहीं हैं उनकी अरवाह को बख्श दें। بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما